हाय फ्रेंड्स, आपका क्रिएटिव टेक्निक में स्वागत है। तो देखिए, मैं आपके लिए आज एक ग्लू गन लाया हूँ जिसका मैं आपको अनबॉक्सिंग करके उसका पूरा दिखा रहा हूँ उसमें क्या क्या है और इसका क्या ही प्रयोग है। आइए देखते हैं। ये देखिए, मैंने इसे फ्लिपकार्ट से मंगाया है। ये फ्रेंड्स, मैंने इसको 550 रुपये मंगाया फ्लिपकार्ट से, जो कि मुझे डिस्काउंट में मिला है। इसमें मुझे 25 ग्लू स्टिक मिला है और एक गन मिला है। और देखते हैं, चलिए आपको दिखा दें इसमें क्या क्या है आपके सामने। ये फ्रेंड देखिए, ये गन है जो कि येलो कलर का है। इसमें ऑन ऑफ स्विच भी है जो कि हम सेफ्टी के लिए अच्छा रहता है। ये देखिए 60 वाट का है ऑन ऑफ स्विच के साथ, जो कि इसमें एक इंडिकेटर लाइट भी लगा है। ये देखिए, हम आपको दिखा रहे हैं। और चलिए आगे देखते हैं इसमें क्या क्या दिया है। ये देखिए, ये ग्लू स्टिक है जो कि 25 का हमने मंगाया है। देखते हैं इसमें कितना दिया है वो। थोड़ा खोलने में मुझे दिक्कत हो रही है, उसको हम शायद कैसे लग रहा है खोलना पड़ेगा। तो खोलने में आपका समय ले रहे हैं, इसके लिए सॉरी। फिर इसका पैक, हाँ ये खुल गया। अब देखते हैं इसमें क्या है। ये देखिए, जो देख रहे हैं आप स्टिक, ये लंबा लंबा ये ग्लू स्टिक है। ये थोड़ा हम काउंट कर रहे हैं इसमें 25 है कि नहीं है। और देखिए, जैसे मैंने देखा कि इसमें 25 ग्लू स्टिक दिया है। इसमें कोई वो नहीं निकला है, क्योंकि बढ़िया है ग्लू स्टिक, 11 mm का होता है। ये है हमारा, ये तो हमने पावर बैंक मंगाया है इंटेक्स का। ये भी हमें दिवाली ऑफर डिस्काउंट मिल रहा था। ये